खा लिया ना। इतना सारा ग्रास लेके आई बड़ू। अब पेट भर गया लगता है उसका। तुम लोगों ने बहुत सारा घास उसको खिलाया ना, उसका टमी भर गया। खा ली। स्मार्ट गर्ल है। जब मम्मा खिलाती तो तुम भी स्मार्ट गर्ल बन जाया करो। पेट भर गया उसका। पेट भर गया सुना उसका, अब नहीं खाना है। बफेलो के पास नहीं जाओ, इसको खिला दो। बहुत नॉटी है। वो वाली बफेलो को खिला दो। वो भी बहुत आती है। नहीं नहीं, वो अच्छी है, जाओ खिलाओ। उसको अब नहीं खाना। बड़ू, राधा का पेट भर गया है, किसी और काऊ को खिला सकती हो तुम। नहीं खा रही है, देखो थोड़ा थोड़ा खा रही है, मन से नहीं खा रही है। उसका पेट भर गया है, दे दो उसको। कैसे फेंक के दे रही है छोटू, वो बदमाशी नहीं करेगी, उसके पास जाओ ना। जाओ बड़ू, जाओ तुम जाओ, बदमाशी नहीं करेगी, उठ जाओ तो पास में।